Good morning, kids. Welcome to the first lesson of 11th Commerce Economics, which is Basic Concepts in Economics. आइए हम लोग पहला लेसन देखते हैं इकोनॉमिक्स का, जो कि हमारा कुछ पॉइंट्स हो चुके हैं. अब हमारा पहला लेसन जो है इकोनॉमिक्स का, बेसिक कॉन्सेप्ट्स इन इकोनॉमिक्स. मूव ऑन टुवर्ड्स द नेक्स्ट पॉइंट व्हिच इज ब्रांचेस ऑफ इकोनॉमिक्स. देखिए, ब्रांचेस ऑफ इकोनॉमिक्स आर क्लासिफाइड इनटू टू मेन और ब्रॉड कैटेगरीज, विच आर माइक्रो इकोनॉमिक्स एंड अनदर वन इज मैक्रो इकोनॉमिक्स. ओके, एज आई टोल्ड यू, इकोनॉमिक्स मीन्स, इकोनॉमिक्स इज अ सोशल साइंस विच स्टडीज ह्यूमन बिहेवियर, ह्यूमन एस्पेक्ट, ह्यूमन टेंडेंसीज, ब्ला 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 ब्ला. Okay, now move on to the next point, which is branches of economics. Branches of economics means what? The branches or roots of economics are classified or divided into two main categories, which are, the first one is microeconomics and another one is macroeconomics. So let's have a look towards both of it one by one. Okay, first we'll discuss about microeconomics. Okay, exactly what is microeconomics? Okay, microeconomics means small things, or we can say individual things. Okay guys, now microeconomics means what? For example, this is our whole nation or country. Now we have to divide the whole nation into, yeah, we have to split, divide the whole nation into small parts. And that part is called or known as microeconomics. Next one is, it's also known as the study of individual thing, individual behavior, individual commodity, firm, etc. Okay, so as I told you, microeconomics means to study about individual things or small things. माइक्रोइकोनॉमिक्स के अंदर हम क्या करेंगे बच्चों, छोटी छोटी चीज़ों के बारे में जानकारी देंगे. उसके अंदर हम लोग किसी एक ही, जैसे कि हमारी ये पूरी कंट्री है इंडिया, इस पूरी कंट्री को हम क्या करेंगे, कुछ पोर्शंस में डिवाइड अप कर देंगे और फिर हमने सिर्फ किसी एक ही हिस्से की बारे में जानकारी हासिल करना है. दैट इज नोन एज, वी कैन से, माइक्रोइकोनॉमिक्स. ओके, नाउ माइक्रोइकोनॉमिक्स हेल्प्स इन डिटरमाइनिंग प्राइसेस. ओके, as we are having a detailed study, okay, it's also known as detailed study. Okay, as we have to take the outcomes or results, या हमें सिर्फ क्या चीज़ तलाशनी होती है, सिर्फ किसी एक चीज़ का data we have to collect. So it's very easy, very simple, very, we can say, easy step or easy process of calculating or managing, or we can say अरेंजिंग और कलेक्टिंग इंडिविजुअल्स डेटा, है ना. ये बहुत ही ईजी हो जाता है कि किसी एक इंसान का, एक चीज़ का डेटा हमें कलेक्ट करना है. एंड साइमल्टेनियसली इट हेल्प्स इन डिटरमाइनिंग प्राइजेस एज कंपेयर टू सप्लाई एंड डिमांड ऑफ दैट पर्टिकुलर प्रोडक्ट, है ना. कि हमें हर एक चीज़ के बारे में, किसी इंडिविजुअल थिंग के बारे में हमें क्या है, वी आर हैविंग अ डिटेल्ड नॉलेज अबाउट इट. सो ईजीली वी कैन डिटरमाइन और वी कैन understand about the demand and supply of particular product, and easily we can determine the prices of that goods or services. So here microeconomics means to study about individual behavior, individual, we can say, nature, individual firm, individual commodity, individual household, individual organization, XYZ. Okay, so just itna hi dhyan mein rakhiye ki microeconomics means to study about small things, है ना, टू स्प्लिट, टू डिवाइड द ओवरऑल इकोनॉमी इंटू स्मॉल पोर्शंस. पूरी इकोनॉमी को अपने क्या करना है बच्चों, छोटे छोटे हिस्सों में डिवाइड कर देना है और बस उसी से रिलेटेड डिमांड और सप्लाई को देखते हुए हमें इसकी प्राइसेस को डिसाइड करना है. बट द इंफॉर्मेशन शुड बी इन डिटेल. मूव टूवर्ड द नेक्स्ट पॉइंट विच इज माइक्रो इकोनॉमिक्स. नाउ जस्ट अपोज टू इट, as I told you, microeconomics means to study about individual behavior. Yeah, it means small things. So here, macroeconomics means total, large, we can say,
large we can say or we'll say aggregates. Aggregates means again total, we can say total of overall economy. Now moving toward the next point, which is macroeconomics. Macroeconomics means to have a detailed knowledge about total economy. Yeah, we can say overall economy. Okay, it's also known as aggregate study. Now here in microeconomics, as I told you, that you have to divide the overall economy, the whole nation, the whole country, into small parts or small divisions. But here what you have to do, guys, here for example, this is your nation, this is your country. So here you have to take the, we can say, total of it. You have to calculate total income of your nation, total expenses of your nation, total income and expenses of your nation. Now move on to the next point, which is here we are calculating, or we are doing individual study of individual things, commodities and items. Over here we have to find out, or we have to calculate total income. Total income means national income. Okay, national income, national expense, like that. आइए देखते हैं, जैसे कि हमने माइक्रो में देखा कि माइक्रो इकोनॉमिक्स मतलब क्या, छोटी छोटी चीज़ों के बारे में जानकारी हासिल करना. पर वो जो जानकारी रहेगी वो क्या रहेगी, बहुत ही डीप में रहेगी, डेप्थ में रहेगी. और इसके अंदर हम लोग किस किस चीज़ों की जानकारी हासिल करेंगे, किसी एक इंसान की, किसी एक स्टूडेंट की, किसी एक फर्म की, किसी एक हाउस होल्ड की, सिर्फ किसी एक ही के बारे में हमने डिटेल्ड में नॉलेज हासिल करना है. इसे हम बोलेंगे माइक्रो इकोनॉमिक्स. और माइक्रो इकोनॉमिक्स हमें किस चीज़ में मदद करता है, तो माइक्रो इकोनॉमिक्स हमें मदद करता है कि चीज़ों की प्राइसेस हम इजीली डिटरमाइन कर सकते हैं. ओके, इसी चीज़ों में हमें मदद करता है हमारा माइक्रो इकोनॉमिक्स. अब जो चीज़ों की प्राइसेस हम लोग डिसाइड करते हैं, इट टोटली डिपेंड्स अपॉन द सप्लाई एंड डिमांड ऑफ दैट पर्टिकुलर प्रोडक्ट और कमोडिटी. मूव ऑन टू द नेक्स्ट पॉइंट, जो क्या है हमारा अगला पॉइंट है हमारा मैक्रो इकोनॉमिक्स. मैक्रो इकोनॉमिक्स मीन्स व्हाट, जस्ट अपोज टू माइक्रो, माइक्रो के पूरा उलट है वो. जैसे कि मैक्रो इकोनॉमिक्स जो होती है बच्चों, इसमें हम लोग क्या करते हैं, पूरी टोटल या लार्ज स्केल के ऊपर या एग्रीगेट सभी को इकट्ठा करके उसके बारे में जब हम लोग एक वी कैन से फाइंड आउट करते हैं या जानकारी तलाशते हैं, उस चीज़ को बोला जाता है मैक्रो इकोनॉमिक्स. अब मैक्रो इकोनॉमिक, द एग्जाम्पल्स ऑफ मैक्रो इकोनॉमिक्स आर टोटल इनकम, या वी कैन से नेशनल इनकम और नेशनल एक्सपेंस. है ना, पूरी ओवरऑल इकोनॉमी के अंदर कितना इनवर्ड, कितना आउटवर्ड हो रहा है, कितना वी कैन से टोटल नेशनल इनकम है और टोटल नेशनल एक्सपेंस कितना है, ये सारी चीज़ें हमें पता चल जाती है हमारे मैक्रो इकोनॉमिक्स से. सो दीज आर द टू मेन ब्रांचेस ऑफ इकोनॉमिक्स, माइक्रो एंड मैक्रो. माइक्रो मीन्स इन स्मॉल क्वांटिटी एंड मैक्रो मीन्स इन लार्ज क्वांटिटी. नाउ मूव ऑन टू द नेक्स्ट पॉइंट, विद इज कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फॉन्ट्स. नाउ व्हाट डू यू मीन बाय फॉन्ट्स, बिफोर स्टार्टिंग कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फॉन्ट्स, फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखते हैं कि व्हाट डू यू मीन बाय फॉन्ट्स. सो फॉन्ट्स मीन्स योर विशेस, जो भी आप वी कैन से चाहते हो, डिजायर, जो भी आप ख्वाब देखते हो कि मुझे ये चीज़ चाहिए एंड ऑल, और नीड मतलब आपकी ज़रूरतें. नाउ वॉन्ट्स मीन्स योर विशेस, योर डिजायर्स एंड योर नीड्स. नाउ रिमेंबर वन थिंग गाइस, ऑलवेज दैट वॉन्ट्स आर अनलिमिटेड, ऑलवेज. ओके, हमारी जो ज़रूरतें होती है वो हमेशा अनलिमिटेड होती है, मतलब वो कभी भी ख़त्म नहीं हो सकती है. ओके, ऑलवेज आर वॉन्ट्स आर अनलिमिटेड. फॉर एग्जाम्पल, राइट नाउ आई नीड अ कार. ठीक है, वंस आई हैव कार विथ मी ना, देन आई नीड AC, then I need fridge, then I want microwave and so on. Means what guys, ki my limits, my wants, my needs, my desires and my wishes, these are unlimited. Matlab it will never stoppable, ye kabhi bhi stop, it will never stop. And as I told you that wants are unlimited, वो क्या रहेगा, अब हमने एक जरूरत फुलफिल की, उसके बाद में दूसरा. पहले मुझे सिर्फ कार चाहिए थी, जैसे कार ली, फिर अभी मन कर रहा है AC चाहिए, फिर मन कर रहा है फ्रिज चाहिए, फिर मन करता है माइक्रोवेव चाहिए. मतलब क्या है कि मेरा मन एक के बाद एक चीज़ें मांगता ही जा रहा है. दैट्स व्हाई वांट्स आर अनलिमिटेड. द नेक्स्ट वन इज रिकरिंग इन नेचर. नाउ रिकरिंग इन नेचर मीन्स व्हाट, इट चेंज, है ना, ये क्या होती है, चेंज होती है.
इट चेंज अकॉर्डिंग टू वी कैन से सीजंस टाइम ब्ला ब्ला ब्ला. हमारी जो जरूरतें होती है वो हर वक्त बदलती जाती है. जैसे कि राइट नाउ वी कैन से समर सीजन चल रहा है तो मुझे एसी चाहिए है, फिर जब विंटर सीजन चल रहा रहेगा तो मुझे आइसक्रीम चाहिए. मीन्स वॉट वॉन्ट्स आर रिकरिंग इन नेचर, दीज आर वी कैन से ये जो हमारी जरूरत है ये क्या होती है, चेंज होती है ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम. नेक्स्ट वन इज वॉन्ट्स डिफर फ्रॉम एज. वॉन्ट्स एज, हमारी जो जरूरतें होती है वो एज के हिसाब से बदल रही होती है. फॉर एग्जाम्पल अ किड ऑफ एज 6 ही नीड्स चॉकलेट्स. एक 6 साल का बच्चा जो है ना, द किड हु इज 6 इयर्स ओल्ड ही नीड्स और ही वांट्स चॉकलेट्स. एक लड़का जो है वो 20 इयर्स ओल्ड है, एक लड़का या एक बंदा जो 20 इयर्स ओल्ड है ही नीड्स सॉफ्ट ड्रिंक्स. फॉर एग्जाम्पल ओके ही नीड्स सॉफ्ट ड्रिंक्स सच एज कोको कोला लिमका फैंटा एंड सो ऑन. अ पर्सन हु इज ऑफ 40 इयर्स ही नीड्स गुड मील है ना, या गुड फूड. एंड अ पर्सन अबव 60 इयर्स ही नीड्स वी कैन से टैबलेट्स ऑफ बीपी शुगर एंड एक्स वाई जेड. ओके अब वॉन्ट्स क्या होती है बच्चों, एज के हिसाब से डिफर करती है या चेंज होती है. जैसे कि एक 6 साल का बच्चा है वो चॉकलेट मांगेगा या चिप्स मांग लेगा, एक 20 साल का बच्चा है वो मांगेगा सॉफ्ट ड्रिंक्स, एक 40 इयर्स का जो इंसान है वो क्या बोलेगा, अच्छा अच्छा फूड चाहिए मेरे को, बिरयानी चाहिए मेरे को, रिये चाहिए मुझे, रायता चाहिए एंड सो ऑन. और एक जो बूढ़ा इंसान रहेगा वो हमेशा क्या मांगेगा, भाई मुझे बीपी है मुझे बीपी की टैबलेट दो, मुझे शुगर है मुझे शुगर की टैबलेट दो. दैट्स व्हाई वॉन्ट्स आर डिफर फ्रॉम एज. Move on to the next. Wants differ with gender. है ना, wants differ with gender. For example, एक 20 years old लड़का है और एक 20 years old है ना, एक boy है और एक girl है. Girl wants makeup and a boy wants fancy dresses या new dresses. Means what? The wants are differing according to their gender. उनकी ज़रूरतें कैसे बदल रही है बच्चों, उनके gender के हिसाब से. Move on to the next one. That is, okay, wants differ as per preferences, habits, and their taste. Okay, now the next one is wants are differing with preferences, habits, and taste. अब किसी एक की क्या होती है कि आदत होती है, भाई मुझे पिज्जा बहुत पसंद है तो मैं क्या करूँगी, एज मेरी हैबिट है तो मैं पिज्जा ही खाऊंगी. और एक बंदे को पिज्जा पसंद ही नहीं है तो वो पिज्जा को खाएगा ही नहीं. और प्रेफरेंस, एक गरीब इंसान है उसके घर में खाने के लिए कुछ नहीं है तो इंस्टीड ऑफ प्रेफरिंग, उसे पिज्जा ठीक है पसंद है बट इंस्टीड ऑफ वी कैन से प्रेफरिंग पिज्जा वो वंडा प्रेफर करेगा वहाँ पे राइस या व्हीट. ये क्या हो गया हमारा कि हमारी जो जरूरतें हैं वो क्या होती है बच्चों, हमारे प्रेफरेंसेस, हमारी आदतें और हमारे टेस्ट के हिसाब से बदलती रहती है. नेक्स्ट वन इज वॉन्ट्स डिफर विथ सीजन. वॉन्ट्स अब क्या होती है बच्चों, हमारी सीजन के हिसाब से बदल रही होती है. जैसे कि समर सीजन है, गर्मियां पड़ रही है तो मुझे क्या चाहिए, आई नीड आइसक्रीम एंड एसी. विंटर सीजन चल रहा है तो आई नीड वॉर्म क्लॉथ. अरे समझ में कि क्या है, सीजन के हिसाब से भी जरूरतें चेंज होती रहती है. कि अगर सर्दियां चल रही है तो मुझे क्या चाहिए, गर्म कपड़े चाहिए या कुछ कभी गर्म गर्म चीजें चाहिए खाने पीने के लिए एंड ऑल. और जब समर सीजन चल रहा है, गर्मियां चल रही है तो मुझे आइसक्रीम चाहिए, एसी चाहिए, ये सारी चीजें. एंड द लास्ट पॉइंट ऑफ टुडे सेशन इज wants differ with culture. Now culture के हिसाब से हमारी wants कैसे बदलती है, जैसे कि हमारा food अलग होगा, हमारा dressing style अलग होगा और हमारा behave करने का तरीका थोड़ा सा different होगा. Now culture के हिसाब से, for example कि culture के हिसाब से कोई लोग non-veg खाते हैं, कोई veg खाते हैं, कोई dress पहनेगा, कोई साड़ी पहनेगा, depends. Okay, so that's all for today. Characteristics of font. Thank you so much.